तो आप कंस्ट्रक्शन खुद करने वाले हैं या किसी को आउटसोर्स करेंगे? सपन जी, ये प्रॉपर्टी को हमने अपने पर्सनल स्कोप में बनाने का भी एजेंडा रखा हुआ है। इसमें एक अच्छी बात यह है कि इस प्रॉपर्टी में एक हमारे लोकल पार्टनर भी मेरठ शहर से हैं। वो पिछले 30 सालों से ही इज इनटू कंस्ट्रक्शंस ओनली। क्या नाम है सर के? मेरठ में जो पार्टनर हैं अवनीश गोयल जी और विकास मित्तल जी। सो दे आर लोकल बिजनेस फिगर्स और प्रोमिनेंट बिजनेसमैन हैं। गोयल साहब की मैं बात करूं तो वो पिछले लगभग 27-28 साल के करीब हो गए। ही इज इनटू कंस्ट्रक्शंस ओनली। वी हैव अ वेरी वास्ट इन हाउस एक्सपीरियंस ऑफ कंस्ट्रक्शन। ओके, एंड हु इज आर्किटेक्टिंग द बिल्डिंग? ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल है। मतलब एक आर्किटेक्ट किसी भी डेवलपर के लिए बैकबोन की तरह काम बिल्कुल, करता है। बिना आर्किटेक्चर के तो कोई कमर्शियल या रेजिडेंशियल सक्सेसफुल ही नहीं है। हमारे प्रिंसिपल आर्किटेक्ट हैं मिस्टर तुषार गौड़, राइजोम के नाम से इनका स्टूडियो है और ये नॉर्थ इंडिया के बड़े प्रॉमिसिंग आर्किटेक्ट्स में से एक है। गुड़गांव बेस्ड हाउस है। इसके अलावा इंटरनेशनली भी ऑपरेट करते हैं, सिडनी से ऑपरेट करते हैं। तो राइजोम इज आर डिजाइन पार्टनर।